जी हाँ वीवर, हम इधर प्लाट भर्ती कर रहे हैं। साथ में स्कूटियाँ हैं, बैटरी वाली स्कूटी और आल्टो रिक्शा भी खड़ा है। ये साथ में शोरूम है। ये शोरूम है स्पेशल स्कूटियों का, शीशे वाला। इधर ये चार्ज हो रही है। ये मोटरसाइकिल है बैटरी वाली। ये स्कूटियाँ हैं, ये आल्टो रिक्शा। अब इरादा कर रहे हैं कि ये स्कूटर ले लें। ये है 2,60,000 रुपये का नकद, 2,60 का, ये लाल वाला। तो जी हाँ वीवर, वीडियो मुकम्मल वॉच करनी है, आपकी मेहरबानी। वीडियो मुकम्मल देखेंगे, आपको वीडियो देखने का मज़ा भी आएगा। तो हमारी कीमती बातें होती हैं और हमारा काम भी आप देख लें, बहुत मेहनत वाला काम है और हक हलाल की हमारी रोज़ी है। इतनी गर्मी में हम काम कर रहे हैं और गरीब आवाम के घर भर्ती कर रहे हैं। मिट्टी जाएगी, उनका घर ऊँचा हो जाएगा और भट्ठे पे मिट्टी घेरते हैं, ईंटें बनेंगी और लोगों के घर बनेंगे। हमारा काम भी जो मेहनत वाला है, तो हमारी कीमती बातें होती हैं। वीडियो मुकम्मल वॉच किया करें, हम फजूल बातें नहीं करते। व्लॉग में हम अच्छी बातें करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आसफ ते तुसी देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ ऑफिशियल 872। जी अगर सबसे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि न्यू टू न्यू व्लॉग आप तक बआसानी पहुंच सके। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ना तो आप तक हमारा डेली का व्लॉग आप तक पहुंचता रहेगा। डेली व्लॉग मेरा 8 बजे अपलोड हो जाता है। 8 बजे अपलोड हो जाता है व्लॉग। 8:05 पे 10 मिनट पे व्लॉग अपलोड हो जाता है। व्लॉग ज़रूर देखा करें आप। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। तमाम मेरे देखने वाले वीडियो सदा खुश रहें, आबाद रहें। गर्मी बहुत ज़्यादा है, टाइम हो चुका है 3 का। काम हमारा जारी है। ये देखें, तो तबीयत मेरी ख़राब थी कल, आपकी दुआओं से तबीयत कुछ बेहतर हो गई है। अल्लाह पाक ने करम किया है, अल्लाह पाक की करम नवाजी है कि तबीयत कुछ बेहतर हो गई। अभी गला जो है ना, गला मेरा वो साथ नहीं दे रहा, गला बैठ गया है। ठंडा यख पानी पी कर, इसीलिए ज़्यादा ठंडा यख पानी नहीं पीना चाहिए गर्मियों में, थोड़ा नॉर्मल ठंडा हो। तो वो भी अल्लाह पाक के करम से गला भी सेट हो जाएगा और आपकी दुआओं से। मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, वीडियो मुकम्मल वॉच किया करो। आपकी मेहरबानी था, दिल से बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका। कीमती हमारा टाइम होता है जो हम आपको बताते हैं बातें। देखें कितना हमारा काम है, तो व्लॉग पूरा देखा करें आप। आपकी मेहरबानी और कीमती बातें होती हैं हमारी, फजूल बातें नहीं होती हमारी। हम गंदी के फाशा ऐसी बातें नहीं करते। आजकल देखो जो खर्चे मारता है ना, जो गलत वीडियो बनाता है, वो वीडियो बहुत वायरल होती है। आप मेहरबानी क्या करें, वीडियो देखा करें, अंगूठे के निशान को दबाया करें। हमारे व्यूज़ बढ़ें। हमारे व्यूज़ अब थोड़े आ रहे हैं, 150 व्यूज़ आ रहा है। 1000 के से ऊपर होने चाहिए व्यूज़, 1000 के तो होने चाहिए ना। तो आपकी मेहरबानी होगी। खर्च वीडियो हम नहीं बनाते, ना हमारा इस्लाम इजाज़त देता है। वो पागल लोग होते हैं जो खर्च वीडियो बनाते हैं, गलत गलत बातें पे वीडियो बनाते हैं। टिकटॉक आप जाके देख लें, कितनी फाहिशा वीडियो आ रही हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, इस्लाम में ऐसी वीडियो नहीं है। इस्लाम में सही से काम होना चाहिए, ये है इस्लाम। ये तो नहीं कहता कि गंदी बातें करो। निशा पूमी देखो, इसका मतलब जाके देखो कि मरे मेरी माँ, अरबी में इसका मतलब यही है कि निशा पूमी उसने ये बात की, बहुत वायरल हो गई। उसका जब मौलवियों ने तर्जमा किया और बताया, फिर सब लोगों को पता चला, तो वो खुद भी उसकी डेथ हो गई, निशा पूमी कहने वाले की भी। अभी मैं गाड़ी लेके जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अल्लाह तुम्हारा आसरा है। मैंने स्टार्ट, दवाई मेरी ये देख लें अभी रहे सामने। सिरप, बुखार था ना, बुखार तो अभी सेट हो गया, गला सेट नहीं हो रहा। दुआ करना आप लोग। स्कूटी ले रहे हैं जी, ये वाली 1200 वाल्ट होती ने स्कूटियाँ नवियाँ। 2,60,000 रुपये की नकद। परला मोटरसाइकिल च चार्ज वाली है, स्कूटियाँ ने चार्जर वालियाँ। शोरूम है अगे सामने, होटल भी बेचा है, चार्ज हो रही ने, चार्जर हो रही। आल्टो रक्षा भी खलोता है, आल्टो 0 मीटर है। तो जी वीवर, प्लाट आज फाइनल हो गया है। ये देखें, फ्रंट ब्लेड भी चल रहा है और एक्सीवेटर मशीन भी। ये उधर मिट्टी घेर रही है एक्सीवेटर मशीन, इधर से उठा के, ताकि फ्रंट ब्लेड इधर दिखता ना मिट्टी। परली साइड बहुत नीवी है, दीवार गिरने का मज़ीद ख़तरा था।
ये हमारे मौजूदा नायक हैं जो ये बैठे हैं। बहुत अच्छे हमारे नायक हैं, बहुत खिदमत करते हैं ये ड्राइवरों की। दूध लस्सी बोतल शोतल ये पिलाते हैं। ब्लेड चल रहा है साथ साथ। आज मौसम भी माशाल्लाह बहुत प्यारा हो गया है, बादल शादल हवा चल गई है। ये ब्लेड दिख रहा है मिट्टी, ये देखेंगे एक्सीवेटर फिर आगे गिर रही है मिट्टी। तो इधर ये शोरूम है स्कूटियाँ वाला, ये देखे स्कूटियाँ बना रहे हैं सब। मेरा भी इरादा बन गया स्कूटी लेने का, अभी ली नहीं है। वैसे थंबनेल पे मैंने लिख दिया है कि स्कूटी ले ली है, लेनी है बस कुछ दिन में, फिर आपको सब सरप्राइज़ देंगे। ये स्कूटी साफ़ कर रहे हैं, ये देखें, ले लेंगे फिर आपको सरप्राइज़ देंगे। ये भी हमारा नाइक का छोटा बंदर देखें, बहुत वीआईपी है। तो इंशाल्लाह फिर जल्दी स्कूटी लेंगे। पेट्रोल बहुत महंगा है ना, चलो अभी तो फ़िलहाल ये 2.5 लाख रुपए की है, किश्तों पे लें तो 3 लाख 10-20 की पड़ जाएगी। लेंगे किश्तों पे, नगद पैसे तो नहीं है, किश्तों पे ले लेंगे स्कूटी इंशाल्लाह। मिलते कल न्यू वीडियो में। पाकिस्तान जिंदाबाद।